सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था हॉनिस्टा V8 के बारे में। तो गाइस, इसमें बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि रीमेंशन करते वक्त उनका साउंड वहाँ पर नहीं आ रहा है वीडियो का। तो आज की इस वीडियो में ये प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ और बहुत ईजी तरीका बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको से इंपॉर्टेंट वीडियो हर रोज़ देखने को मिलते रहे। तो चलो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइज, सबसे पहले तो मैं हॉनिस्टा ऐप में जाके अपनी स्टोरी को चेक कर लेता हूँ उसका साउंड यहाँ पर आ रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पर स्टोरी रीमेंशन कर रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर स्टोरी रीमेंशन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि जो मेरा साउंड है वो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है इस वीडियो में, लेकिन राउंड स्टोरी भी आ रही है। लेकिन दोस्तों अभी मैं आपको जो बताने वाला हूँ इससे आपकी राउंड स्टोरी भी रहेंगी और आपका जो साउंड है वो भी वापस आ जाएगा। तो इसके लिए आपको आ जाना है बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कर देना है डिस्कार्ड करने के बाद आपको जाना है सेटिंग पर जाने के बाद इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। उस पर जाने के बाद स्टोरी पर जाना है और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके इसको डिसेबल कर देना है। इसको डिसेबल करने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है बैक आने के बाद आपको जाना है गूगल पर जाने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पर सर्च क्या करना है, सिंपली से आपको यहाँ पर सर्च करना है राउंड ए स्टोरी टेम्पलेट। तो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ राउंड ए स्टोरी टेम्पलेट। तो इसको सर्च करने के बाद दोस्तों आपको चल जाना है इमेजेस वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर जो अच्छा आपको टेम्पलेट लगता है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसको यहाँ से कर लेता हूँ डाउनलोड करने के बाद आपको आ जाना है सिंपली सा बैक। तो मैं यहाँ पर बैक कर देता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों अब ये सिंपली सा आपको जाना है हॉनिस्टा ऐप में। तो मैं यहाँ पर हॉनिस्टा ऐप में चला जाता हूँ और यहाँ पर इसको सिंपली सा कट कर लेता हूँ जो मैंने ओपन किया था। तो मैं सिंपली सा यहाँ पर इसको कट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको रीमेंशन करी हुई स्टोरी अपने स्टोरी में ऐड करनी है। तो मैं सिंपली यहाँ पर ऐड टू योर स्टोरी करता हूँ और उसके बाद दोस्तों अभी आप देखोगे कि मेरी स्टोरी में जो है कि यहाँ पर एकदम अच्छे तरीके से साउंड आ चुका है। अब इसको राउंड एज कैसे करना है, तो गाइस सिंपली से आपको ऊपर जाना है स्टिकर वाले ऑप्शन पर जाना है। उस पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेना है। तो मैं सिंपली इस टेम्पलेट को ले लेता हूँ और यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से लगा देता हूँ। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से साउंड भी आ चुका है मेरे वीडियो का। तो मैं अभी आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ साउंड। और गाइज आपको यहाँ पर राउंड स्टोरी के साथ यहाँ पर साउंड भी मिल गया है। तो दोस्तों आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि दोस्तों हम 1 के सब्सक्राइबर के बहुत नज़दीक है और मुझे पता है कि आप मेरे 1 के सब्सक्राइबर जल्द से जल्द जरूर कर दोगे।